हेलो हाय फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। आज सकाल सकाल पलि आसी दुकान खोलिकी बस पड़ी। देखो विभिन्न भेराइट जमीक प्राइम कुरकुरी लेस कुरकुरी पलि आसी दुकान टे ये भाव सजे टमाटो अच्छे आलू पिज अच्छे लंका भी अच्छे लुण अच्छी टाटा आशीर्वाद एवं देखो 2 टंकिया 5 टंकिया माल सब ये विभिन्न जिनस अच्छे जोटा कि दुकान लुक बढ़ेब और बाहर नुआ दुकान खोलिले आपको जना पड़े जे लोक जापर जे नुआ दुकान खोला है यहाँ जिनस घर विभिन्न जिनस को आम पैकेट वाइज सजे चूड़ा टू आरम्भ कर डाली तेल लुण आ चीनी सहित तापर देखो ये भाव जिनस किसी माल आसी सुंदर भाव सजा जाइए और बहुत जिनस रिक्वायरमेंट अच्छी और रिक्वायरमेंट हिसाब से मुझे डेली नोट करुँच नोट कलापर आड कर प्रतिदिन 5 ରୁ 10टा आइटम आड कर भाव 1 मंथ ରୁ 2 मंथ लगे जिनस कि आमर नीड यही जो एरिया रे जहाँ जहाँ नीड अच्छी मत ये करने आज सकाल जन कस्टमर आसी पहुँची गले मत कहले जे ये जो पूजा करुवा तेल जोड़ा ऑयल हो एथर घी हो कि घी अच्छी मो पारे किंतु से खोजते जो ऑयल टाइप जिनटा माने पूजा तेल ये डेली गोटे 2टा जिनस हूँ नीड आसको धरिकी मोर जो नीड हिसाब से मोर चिठा तैयारी हो डेली अपडेट हो। थैंक यू ये भाव में मोर केमी ग्रोसरी स्टोर टाक कम पैसा इन्वेस्टमेंट करी केमी तार आइटम्स बढ़ा जाई परिबो ताको धरिकी आपण माने भी सचेतन रुहतु मैंने मो भिडियोटा देखु देखला आप जापर केमी आम ताना कौन आम कम पैसा लागत करी केमी आम बिजनेस टाक बढ़ाई पार। थैंक यू धन्यवाद आ मोर चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करूँ। थैंक यू।